हाय फ्रेंड्स, आज का वीडियो एक रिव्यू वीडियो है और मैं रिव्यू करने वाला हूँ एक बीटी स्पीकर जिसका नाम है ब्लैंकपार्ट। ये एक जर्मन कंपनी इसको बनाती है। ये कंपनी कार साउंड सिस्टम बनाती है। मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। नीचे मैंने फ्लिपकार्ट का लिंक दिया है, आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं। अब मैं आपको इसका बॉक्स ओपन करके बताऊंगा कि कंपनी ने इसमें हमें क्या क्या दिया हुआ है। मैं बॉक्स ओपन कर रहा हूँ। ये देखिए, इसको साइड करो। एक मैनुअल, एक यूएसबी केबल, ऑक्स केबल, स्पीकर की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं, काफ़ी फाइन है इसका। पीछे के हिस्से में आप देख सकते हैं, यहाँ पे यूएसबी पोर्ट है, ऑक्स पोर्ट है और एसडी कार्ड पोर्ट है। ऊपर के हिस्से में यहाँ पे 5 बटन दिए हुए हैं: प्रीवियस, प्ले, पॉज, नेक्स्ट, वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप। अब मैं आपको बताऊंगा इसके साथ फ़ोन कैसे पेयर करते हैं। तो मेरे पास फ़ोन है। फ़ोन पेयर करने के लिए आपको यहाँ प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ इस बटन को प्रेस कीजिए थोड़ी देर के लिए। इस साउंड के बाद आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ब्लिंक हो रहा है। इट मीन्स आपका जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये डिस्कवर हो गया है। अब आप इसको फ़ोन से सर्च कर सकते हैं। ये देखिए, ये आपके ब्लूटूथ स्पीकर का नाम है। आप इस पे ऊपर प्रेस कीजिए। नाउ अब आप देख सकते हैं आपका जो फ़ोन है ये आपके ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट हो गया है। अब आप इसमें से साउंड चला के इसकी साउंड टेस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं। आप इसको नेक्स्ट कीजिए। यहाँ से आप इसको पॉज कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, वॉल्यूम अप कर सकते हैं, डाउन कर सकते हैं। Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock. आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताना कि आपको इसकी साउंड क्वालिटी कैसे लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा वीडियो शेयर करें, लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी और डिटेल बताऊंगा कि हम इस स्पीकर के थ्रू अपना फ़ोन कनेक्ट करके कॉल भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई कॉल आ रही है, आपका फ़ोन, आप म्यूजिक सुन रहे हैं, तो आप इससे कॉल पिक कर सकते हैं, आप इसके थ्रू बात कर सकते हैं। तो मैं आपको अभी कॉल करके बताऊंगा। तो आप देखिए, ये इनकमिंग कॉल है। हेलो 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 हेलो, आप देख सकते हैं। इस स्पीकर का बैटरी बैकअप जो है
अगर आप इसको एक बार चार्ज करते हो तो ऑलमोस्ट 3 आवर्स आप इसके थ्रू लगातार सॉन्ग सुन सकते हैं। और इसका जो वोल्टेज है वो 5 एम्पियर का है। बैटरी कैपेसिटी जो है वो 1500 mAh की है। और जो ब्लूटूथ वर्जन जो इस स्पीकर में है वो 4.2 है। थैंक यू।